Hello guys, welcome to all of you on my YouTube channel Tarsus Vision. In the previous class we have discussed Thomas Hardy and how his theory of Millerism and immanent will work on his works. I taught you several novels of Thomas Hardy and addition to it some poems too. In today's class we are going to talk about Modern Age. Modern Age, yes, the name itself is a big, you know, phenomena of that time period, modern age. And after the Victorian age, it was the modern age which, you know, ruled over the lives of many people. Not even the lives of many people, but people in this age, you know, were full of terror. And this terror was because of the two world wars, that the first World War was fought in 1914 and the second in 1939. If you talk about the characteristics of modern age, then there are the three words that define the characteristic of this age. And what these are? In Victorian age, we have read doubt, dispute and distraction. But in modern age, we have frustration, anxiety and dilemma. Remember the words frustration, anxiety and dilemma. These were the three words that hovered around all the literature of modern age. Modern age basically begins with 1899, or we can say the specific date of beginning modern age is 1901. Both the dates are famous. First, because the 1899, in 1899, we saw that, you know, as we know that Charles Darwin's Origin of Species was published in 1859, and this book marked a great impact on the Victorian age literature. And here, what is the name of the book? Yes, the name of the book is The Interpretations of Dreams by Sigmund Freud. The Interpretation of Dreams by Sigmund Freud, published possibly in 1899, which told the psychology of human beings, that what is the purpose of their dreams, why dreams occur in their mind, what are the psychosexual stages, what is Oedipus complex, and his disciple coined the term Electra complex, what is the theory of id, ego, superego, etc. All these things were told by Freud and his disciples. And this is the age where psychology had a deep impact. Not any philosophy, but here there is a dominant form of psychology. As we know that the book Origin of Species brought a kind of disaster in human civilization. We talked about that man or human beings have not been made by God, but they are the result of gradual evolution. The ancestors of human beings were an ape. And after them, we have a rapid, you know, progress, and the current human beings which we see today is the result of that evolution. And how? Because man is the supreme being who adopted the natural selection according to Charles Darwin. But here Sigmund Freud talked about psychology, that how the human mind works, how we have, you know, some kind of needs, and these needs go into our unconscious layer, and ultimately when they find an object, then we have a slip of tongue. Freud's psychology at that time was, you know, was unacceptable to many people. Even many called him a mad. That what are you talking about? Such kind of things had no any relevance in society. But Freud later proved that he was right. When he gave his theories like Oedipus complex and other things, then people realized that what actually Freud was. Esteem of consciousness. All literature of modern age and the best work of this age, whether it is The Wasteland by T.S. Eliot
or the plays of T.S. Eliot, or it is the James Joyce's novel Ulysses. Even Mulk Raj Anand wrote his famous novel Untouchable in stream of consciousness style. In Victorian age, we saw that people had a feeling of doubt, dispute and distraction. But what happened here? Here we had moved even, you know, a step forward from doubt, dispute and distraction. We had arrived at the stage of frustration, anxiety and dilemma. And this frustration, anxiety and dilemma was caused by world wars. We had philosophers like Nietzsche, N-I-E-T-Z-S-C-H-E, Nietzsche, who said that God is dead. What he said? God is dead. The famous statement by Nietzsche. He said that God is dead, because if God really would be in existence, then he would have prevented the horrible outcomes of world wars. He would even have prevented these hazardous world wars, and humanity would have survived in a better way. There is no God, that's why we are going to consider there is no existence of God. God is dead. If he would be in past ages, then good, then currently, but he is no more. Because, you know, we see the poems of W.B. Yeats, where in his second coming he writes that turning and turning into the widening gyre, falcon cannot hear the falconer. Things fall apart, the center cannot hold, mere anarchy is loosed upon the world. So such type of things were in existence in the literature of modern age. There was no any blank verse now. The writers had adopted a new formula, and that was called free verse. Free verse means the poems that were written in this age were like in a prose form. They had no any rhyme, they just had rhythm. T.S. Eliot, W.B. Yeats, there were many authors, even I consider that the literature of modern age is the best literature ever had been written in English literature. Because here there was no any kind of romanticism. No, we did not go in the world of fairyland. We did not go in the universe. We were just seeing the reality and becoming witness. All those things that were making a terror in the society, and even we were writing about that. That see that how human beings have become so insane that they had no any recognition of other people. We are inventing theories like chemical gases, biological gases and other things, trench warfare, barbed wire warfare, and finally we had nuclear weapon that destroyed the two cities of Japan. Wilfred Owen, in his famous poem Dulce et Decorum Est, writes about the impact of chemical gases. He writes that, you know, the trumpet of war has blown and now it was time to return to the base. And as the soldiers were withdrawing, some, you know, bombs of gas were thrown there. And there was a soldier who could not wear his helmet at time. Gas, quick voice, fitting the clumsy helmets once in second. And Wilfred Owen tells that the situation of that soldier was similar to, like he has been thrown in a water, and this water is filled with chuna, lime. So this was the situation of that person when he was thrown into the jeep, and at the jolt happened in that jeep, the blood came to gargle from his mouth. So are we human beings? If we are witnessing such kind of things, then would we consider that God really exists? Human beings were the best creation of God.
And Islam says that after creating human beings, God said his angels that bow before them, sajda karo in sabka. Ye meri sabse behtareen creation hai. Aur uske baad kya hua? Phir usne dekha hum insano ko baad mein ki humne ye hal kiya hua apna. खुदा के बनाए हुए लोगों से हमें बिल्कुल प्रेम ही नहीं है. वी जस्ट होल्ड स्लीप एंड नो नॉट एवरीथिंग नो नथिंग. तो हम क्या, हम सिर्फ खाते हैं सोते हैं और कुछ नहीं जानते हैं. मॉडर्न एज यही थी. देयर वाज अ अब्सेंस ऑफ कॉमन फिलॉसफी. यस द वर्ड वी डिड नॉट हैव एनी एग्जिस्टेंस, इसका कोई महत्व नहीं था. नहीं, हम है नहीं. वी आर जस्ट डिफाइनिंग आवरसेल्फ फ्रॉम द वर्ड थ्रू द वर्ड आई. मैं ही मैं हूं, इस जहां से उस जहां तक, दूसरा कोई नहीं. और इसी चीज को फुलफिल करने के लिए, टू फुलफिल दिस यू नो ईगो, मेनी पॉलिटिशियंस अरोज इन द वर्ल्ड एंड सेवरल ऑथर्स टॉक्ड अबाउट सच पीपल इन दियर वर्क्स. लेट्स सी दैट हाउ ह्यूमैनिटी इज यू नो फीलिंग अ काइंड ऑफ सेम ऑन सच पीपल. लेट्स सी, दिस इज द योर रियल फेस. ये ईश्वर, ये कायनात हमेशा से क्या होती है कि गवर्न हो रही है अच्छाई और बुराई से. ह्यूमनिज्म रेनेसेंस में स्टार्ट हुआ एंड यू नो इस ह्यूमनिज्म ने इस कॉन्सेप्ट को हमेशा दबाए रखा कि इंसान पैदाइशी पतित है. डार्विन की किताब ने सब हटाया. हमको ये पता हुआ था कि ह्यूमनिज्म ने कहा कि नहीं, इंसान तो मानवतावाद की बातें करेगा, सब कुछ बेहतर तो है उसकी जिंदगी में, और हम अपने आप को बुराइयों से लड़ करके दबा रहे थे हमेशा. नहीं नहीं नहीं, तुम बुरे नहीं हो, तुम बुरे नहीं हो. बट वी वॉज जस्ट ट्राइंग टू फाइंड एन अटरेंस एंड वी गेट इट, वी गॉट इट थ्रू यू नो इन द वर्क ऑफ चार्ल्स डार्विन. सी हाउ वी आर. और जैसे ही हमको मौका मिला, हमने शुरू कर दिया अपना. लोगों के पास ये था कि चलो गॉड का, वी मस्ट ट्राई टू सर्च अ सब्स्टिट्यूट ऑफ गॉड. एंड आफ्टर प्रोमुलगेटिंग यू नो दे केम टू अ पॉइंट दैट दे कंसिडर्ड द सब्स्टिट्यूट ऑफ गॉड कैन बी लिटरेचर. लिटरेचर साहित्य पढ़ना अच्छी बात है, गुड इट इज. बट when contemporary theories arrived, they proved that God, you know, literature also could not be the substitute of God because it is also biased. किसी male ने लिखा है तो female को एक जो है द्वयम दर्जे की वहां पर दर्जा दिया हुआ है, या उसके works को कुछ माना ही नहीं है. किसी अमीर ने लिखा हुआ तो गरीब का कोई मतलब नहीं है वहां पर. हम इस तरीके से biased है. फेमिनिज्म, मार्क्सिज्म, पोस्ट कॉलोनियलिज्म, ऐसी ऐसी थियरीज आई जिन्होंने ये दिखाया कि भाई कुछ नहीं, लिटरेचर कैन नेवर बी द सब्स्टिट्यूट ऑफ गॉड बिकॉज इट इज ऑल्सो बायस्ड. देन देयर अराउज मेनी फिलोसफर्स एंड राइटर्स हु मेड देयर ओन रिलीजन. जी बी सॉ, लाइफ फोर्स थियरी, जॉर्ज ऑरवेल, मार्क्सिज्म एंड डिसेंसी, ई एम फॉस्टर, ओनली कनेक्ट, डी एच लॉरेंस, फिजिकल रिलेशनशिप, थॉमस हार्डी, इमानेंट विल. All these philosophies were just brought to, you know, make the substitute of religion, substitute of God. And G.B. Shaw has said that every intelligent person makes his own religion, though there are 100 versions of it. If you are intelligent, then you have to make your own religion, because religion is also patriarchal. Religion is also biased. There is also class, there is a hierarchy everywhere. So this was, you know, the basic concepts of modern age. Modern age, we consider, begins in the year 1901, when a new king, George was, you know, George became the king of England. And it continued till 1945. 1914 too sometimes, because in 1914 we saw that the First World War was erupted.
and a new phase of writing, a new phase of ideology, a new phase of everything started from the year 1914. T.S. Eliot, who was an American, came here and never returned to his country. He was here to write, abstract on Aristotle, and he was here for a tenure of 1 year. But after, outbreak of World War, he got stuck here, and he wanted also some kind of reason to stay here. And he fell in love with Vivian Haywood, and they started sharing a cottage with Bertrand Russell. Together, they three lived there. And T.S. Eliot never returned to his own country. Even he did not return to take his PhD degree from his university. So the modern age begins with the publication of, Interpretations of Dreams by Sigmund Freud. And this book is wholly based on psychology. And in today's class, I am going to talk about psychology only. Yes, I will tell you the story of Oedipus complex. I will tell you the story of Electra complex and many more concepts related to psychology. And it's just a genesis of modern age, right? There's lot to come. There's lot to, many things are still awaited. So let's start and see what I have brought for you today in the class. Yes, the modern period in English literature begins with the 20th century. Yes, right? 20th century. Its approximate time period is considered between 1890 to 1950. Means it thus features the traces of modern age had, started in 1890. Okay, the 1890s were the end of the 1800, right? The turn of the century. This period also saw some major changes in the world, such as the invention of the automobile. Yes, World War I, World War II, and the Great Depression. Great Depression caused by such things. All these incidents had a major impact on literature. The human race completely changed due to all of the, stress and all of the innovation which is reflected in modern literature. So I told you already that this is an age of frustration, anxiety and dilemma. If you want to add some other characteristics, then you can write about disillusionment, disentanglement, etc., etc., right? Some of the poets started reflecting this change in the world through their work even before the 1980s. Yes, it is true. And were known as post-romantic poet. For instance, William Butler Yeats was 1880s, was one of them. These poets were known as modernist poets, although they were writing before the 1980s, right? It is 1880s. Some of the poets of the modern English literature period continued writing even after World War II. And that is after 1950. E.E. Cummings, right? T.S. Eliot were amongst them. They were still known as modernist poets, right? There are some points. The beginning of modern age is believed to have started from the publication of Freud's Interpretation of Dreams. Remember this work, Freud's Interpretation of Dreams, published in 1899. It was an age of fragmentation of personality. Yes, the ultimate thing. Ye kaisi age hai?
ये फ्रेगमेंटेशन ऑफ पर्सनालिटी की एज है, यानी व्यक्तित्व का बिखराव हो रहा है यहां पर। टी एस एलियट के फेमस पोयम कौन सी, द लव सॉन्ग ऑफ जे अल्फ्रेड प्रूफॉक, शुरू होती है किस लाइन से, लेट अस गो देन यू एंड आई, लेट अस गो देन यू एंड आई। तो यू एंड आई वहां पर कोई दो लोग नहीं है बल्कि एक ही आदमी है, बस क्या कर रहा है, उसका हार्ट कह रहा है कि हमें वहां पर नहीं चलना चाहिए या चलना चाहिए। ये पोयम बेस्ड है प्रूफॉक के ऊपर, प्रूफॉक जा रहे हैं अपनी बिलबेट को प्रपोज करने के लिए, और होता क्या है वहां पर कि उनका माइंड कह रहा है कि यार मत जाओ नहीं पिटा जाओगे, वहां पर बहुत मारेंगे, कूट कूट करके गिरा गिरा के मारेंगे, रास्ते में अगर तुम छिप करके जाओगे लोग जान जाते हैं तुरंत कि तुम किसी लड़की से मिलने जा रहे हो, और ऐसा अगर हो गया ना तो जानते हो बवाल हो जाएगा फिर। लेकिन प्रूफॉक बेचारा दिल कह रहा नहीं यार चलो, हो सकता है बहुत तुम गिलास व्लास पकड़े हो उसका, ठीक है बहुत तुमने मदद की है, हो सकता है कि तुम्हारी मदद हो जाए कुछ। प्रूफॉक जा रहे हैं बेचारे, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं पड़ी, बार बार वो कभी इधर की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे होटल में जा रहा हूँ लोग सो रहे हैं बुदबुदा रहे हैं, ठीक है, इन द रूम द विमेन कम एंड गो टॉकिंग ऑफ माइकल एंजेलो, ऐसी सी मतलब उल्टी पुल्टी बातें करते हुए वहां से जा रहे हैं प्रूफॉक बेचारे। कहते हैं कि मैं मतलब आई सेल ग्रो ओल्ड, आई सेल ग्रो ओल्ड, आई विल वियर द ट्राउजर्स बॉटम रोल्ड, मतलब मैं क्या करूंगा कि मैं चौड़ी मोड़ी वाले पैंट पहनूंगा, मैं बालों को पीछे झाड़ूंगा ताकि मेरे ऊपर जो गंजा है मेरा बाल वो किसी को दिखाई ना पड़ जाए, और मेरी जो बॉडी है वो तो कैसी हो गई है कि मैं हड्डियों का ढांचा नहीं इस बस्ती का चाचा हूं, इस वाले स्टाइल में पग पग कंघी बन चुका हूं मैं, मेरी ये हालत हो चुकी है। लेकिन फिर भी वहां से जाना चाहते हैं, जा रहे हैं बेचारे, देखते हैं कि लड़की जो है लेटी हुई है तकिए को एक तरफ लगा करके, उनको लगा कहीं ऐसा ना हो कि कह दे कि मैं तो तुमको अपना दोस्त समझती थी प्रूफॉक, तुमने ये क्या कर दिया। बेचारे लौट आते हैं, कहते हैं नो आई एम नॉट प्रिंस हैमलेट नॉर आई वॉज मीन टू बी आई एम एन अटेंडेंट लॉर्ड वन दैट विल डू। खूब चिल्ला के जाते हैं मैं हैमलेट थोड़ी ना हूं, मैं एक अटेंडेंट लॉर्ड पोलोनियस हूं, मैं करके दिखाऊंगा आज आर या पार बोल करके दिखाऊंगा। लेकिन वहां पहुंचने के बाद बेचारे की समझ रहे हैं ना हालत नहीं, मतलब ऐसी होती है कि वहां पे प्रपोज कर सकें, और सीधा उल्टे पांव वापस ले आते हैं। कहते हैं कि मैंने सुना है जल परियों को समुंदर पे गाते हुए, लेकिन मेरे लिए क्यों गाएंगी, ठीक है मैं कौन सा यहाँ पे, समझ रहे हैं ना। तो ऐसी स्थिति, सो द लिटरेचर ऑफ मॉडर्न एज यू नो हैज मच फन ऑल्सो, बहुत मजा है इसमें, और इस मजे के साथ मतलब आपको पढ़ाऊंगा मैं जब, तो आपको लगेगा कि हाँ मतलब बेहतरीन चीजें, टेक्स्ट पढ़ाऊंगा बिल्कुल, वेस्टलैंड वगैरह सब कुछ शुरू हो जाएगी। अब देखिए कह रहा है इट वॉज पर्सनैलिटी वर्किंग ऑन माइंड एंड हार्ट टूगेदर, एक ही साथ दिल और दिमाग काम कर रहे हैं बेचारे के। मॉडर्न मैन थिंक्स बोथ फ्रॉम माइंड एंड हार्ट, दोनों तरफ सोच रहा है, दिल कह रहा है चल उनसे मिल, दिमाग कहता है बढ़ते हैं कदम रुक जाते हैं, ये स्थिति है हमारी, समझ रहे हैं ना। हम दिल को कभी समझाते हैं, दिल कुछ ऐसे करके लाइनें हैं मुझे ज्यादा याद नहीं है। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शसनेस, यस दैट वाज द यू नो वेरी इंपॉर्टेंट फिनोमेना ऑफ दिस एज, और ये क्या था, द टर्म स्ट्रीम ऑफ कॉन्शसनेस वाज कॉइन्ड बाय अलेक्जेंडर बेन इन 1855 इन द फर्स्ट एडिशन ऑफ द सेंस एंड द इंटेलेक्ट, रिमेंबर द सेंस एंड द इंटेलेक्ट में, बट द क्रेडिट कॉमनली गोज टू विलियम जेम्स। विलियम जेम्स कौन है, हेनरी जेम्स के भाई हैं, हेनरी जेम्स वही पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी वाले चाचा, उनके भाई हैं ये, हु यूज्ड इट इन हिज प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी, प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी, ठीक है। इट इज अ फ्लो ऑफ थॉट, होता क्या है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शसनेस, मैं आपको थोड़ा सा बता दे रहा हूं एक नटसेल में कि इस समय हम क्या करते हैं इसमें, कि ये कैसी सिचुएशन होती है कि एक इंसान रहता तो प्रेजेंट में है लेकिन ज्यादातर करके तो पास्ट की चीजें याद आती हैं, अच्छा उस समय ऐसा हुआ था, उस समय ऐसा हुआ था, ये हो रहा था, ऐसी चीज थी, फिर उसे याद आता है कि वो तो प्रेजेंट में है, अच्छा मैं जा रहा हूं, अच्छा भैया सब्जी देना ये, ठीक है भिंडी कितने की है, अच्छा 20 रुपए किलो, 20 रुपए किलो, एक टाइम हुआ करता था जब 20 नहीं बहुत जल्दी 5 रुपए मिल जाती थी भिंडी, ठीक है ऐसी होती थी भिंडी, ठीक है लंबी एकदम लेडीज फिंगर टाइप वाली, ये सब बातें उसके माइंड में चल रही होती हैं। तो ये होता है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शसनेस, पास्ट प्रेजेंट, वेस्टलैंड पढ़ाऊंगा समझ में आ जाएगा अभी। हाँ और एक फिनोमेना ये भी था, बोअर वॉर जो कि लड़ा गया 1899 से 1902 में मॉडर्न एज में,
अब देखिए, ड्यूरिंग द मॉडर्न एज देयर वाज एन अब्सेंस ऑफ कॉमन और वी फिलॉसफी। हमारे पास नहीं है कोई कॉमन और वी फिलॉसफी वाली चीजें, हमारे पास नहीं है। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि सब कुछ आई से गवर्न होता था। द ओनली बेसिस टू ब्रिंग पीपल टूगेदर वॉज नेशनलिज्म। एक ही आधार था लोगों को नजदीक लाने का, और वो क्या था? राष्ट्रवाद। भारत की तरीके से हम भारतीय हैं, हम एक हैं, हम बातें करते हैं, लेकिन जैसे ही हम उसमें समाज में आते हैं तो हमको देखते हैं, अच्छा तुम ये बिरादरी हो, कोई बात नहीं, तुम मारे हो, ठीक है। और इंडिया में हर बिरादरी अपने नीचे एक बिरादरी ढूंढ लेती है। कास्टिज्म का इतना ज्यादा यहाँ डोमिनेंस है हमारे पास में कि बस हम तुरंत लग गए ढूंढने के, अच्छा तुम मारे ये, तो हम तुमसे ऊंचे हुए फिर भाई। इवन वी हैव डिविजन्स इन डिविजन्स ऑफ कास्ट, हर कास्ट में सब डिवीजन है। अच्छा तुम बड़े वाले हो, हम छोटे वाले हैं, तो तुम छोटे वाले हो, हम बड़े वाले हैं। ये सब चीजें हमारे यहाँ खूब चलती हैं। लेकिन अभी क्या हो जाए, इंडिया पाकिस्तान का मैच हो जाए, देखिए कोई मतलब कोई डिफरेंस नहीं है, हो गया जान, कोई बात नहीं। आओ मेरा दोस्त है आज तू, ए यार लाओ तुम, कोई बात नहीं है, आज सब बैठेंगे, गाली देंगे सीधा पाकिस्तान को हारने के बाद, ठीक है। पाकिस्तान के, इंडिया पाकिस्तान का अभी देखिए वॉर हो जाए, हमें एक तुरंत, वी आर यूनाइटेड, यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड बाई फॉल, मतलब इस तरीके की हम बातें करेंगे, डिवाइडेड वी फॉल। लेकिन जैसे ये सब खत्म हुआ, अरे तुम तो उधर दूर रहो, पानी नहीं पी लेना हमारे यहां से, छू लोगे गड़बड़ हो जाएगा मामला। ऑल दीज इविल्स आर स्टिल प्रिवेलेंट इन दिस कंट्री एंड इवन इन दिस ओनली कंट्री। आई थिंक सुधरना है बहुत सारी चीजें। मॉडर्न एज कब की शुरू हो गई? अगर आपसे कोई पूछे कि आप किस बड़े मॉडर्न लग रहे हो, तो कह दो भैया मॉडर्न का मतलब पिछड़ा है। अगर हम मॉडर्न हैं, मींस वी हैव बैकवर्डनेस, वी आर लिविंग इन द एज ऑफ पोस्ट मॉडर्न एज। पोस्ट मॉडर्न एज स्टार्टेड इन 1945 एंड यू नो विच ईयर इज दिस? दिस इज 2023। इवन पोस्ट मॉडर्निज्म 55, 55, 10, 65, 10, 75 78 years have passed in postmodernism. And if you claim yourself that you are a modern, then you are not a modern. You are, you know, some backward type insan ho, tum kuch nahi jante. Postmodern, become a contemporary man or woman too. Matlab koi aisi baat nahi hai. Samjhe? To ye hona chahiye. Develop kariye sari cheeze. The only basis to bring people together was nationalism, because of world war nationalism emerged almost like a religion. अब सोचिए क्या हो रहा है, राष्ट्रवाद जो है वो वर्ल्ड वॉर होने की वजह से धर्म की तरीके से उभर करके आया, लोग लगे पूजा करने यहीं पर ही। The literature of the modern age is a literature of fragmentation of fragmented experience, यानी कि fragmented experience भी है उसका भी fragmentation यहां पर हो रहा है। इस टाइप का लिटरेचर हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, राइट। अब नाउ आते हैं इडिपस कॉम्प्लेक्स बाय सिगमंड फ्रायड, ठीक है। क्या होता है इडिपस कॉम्प्लेक्स? सबसे पहले तो आप इसको ओडिपस नहीं पढ़ेंगे, अगर आप सही में अंग्रेजी पढ़ रहे हैं तो यू आर नॉट गोइंग टू रीड इट ओडिपस। ये मेरी एक यूनिवर्सल अपील है आप लोगों से, ओडिपस नहीं पढ़ेंगे, इडिपस पढ़ेंगे, इडिपस कॉम्प्लेक्स, राइट। सिगमंड फ्रायड ऑल्सो कॉल्ड द इडिपल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। The Oedipus complex system used in psychosexual stages of development theory by Sigmund Freud. The concept first proposed by Freud in 1899 and not formally used until 1910 refers to a male child's attraction. Remember, एक male child का attraction to their parent of the opposite sex. और opposite sex का parent कौन होगा? Mother, right? मदर एंड जीलसी ऑफ दियर पेरेंट ऑफ द सेम सेक्स, फादर पिता को लेकर के जलन, माँ को लेकर के सेक्सुअल ऑब्सेशन, ठीक है। क्या होगा अट्रैक्शन, सॉरी, ये होता है अकॉर्डिंग टू द कंट्रोवर्सियल कॉन्सेप्ट चिल्ड्रन व्यू द सेम सेक्स पेरेंट एज अ रिवाइवल। सेम सेक्स मतलब लड़का है तो पिता को देखेगा कि तुम हमारे प्रतिद्वंदी हो, लड़की है तो माँ को देखेगी कि तुम हमारे और पिता के प्यार में आड़े आ रही हो। Specifically, a boy feels the need to compete with his father. एक लड़का जो होता है अपने पिता को मानता है कि उसका competitor है for the attention of his mother, अपनी माँ के attention में, और a girl will compete with her mother for the attention of her father, right? The latter concept was termed the Electra complex by a former
स्टूडेंट एंड कोलैबोरेटर ऑफ फ्रायड कार्ल यूंग, इनका पूरा नाम है कार्ल गुस्ताव यूंग, जे यू एन जी है लेकिन पढ़ा जाएगा यूंग, कार्ल गुस्ताव यूंग, द कंट्रोवर्सी सेंटर्स ऑन द थ्योरी दैट अ चाइल्ड हैज सेक्सुअल फीलिंग्स टुवर्ड्स अ पेरेंट. फ्रायड बिलीव दैट दो दीज फीलिंग्स और डिजायर्स आर रिप्रेस्ड, यानी कि ये जो भावनाएं हैं और जो इच्छाएं हैं वो रिप्रेस यानी कि दबी हुई हैं और अनकॉन्सियस यानी कि हमारे अचैतन्य मन में हैं, दे स्टिल हैव अ सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, लेकिन इसके बावजूद उनका क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रभाव है ऑन अ चाइल्ड्स डेवलपमेंट, एक बच्चे के विकास में. ठीक है, तो ये है आपका क्या, ईडिपस कॉम्प्लेक्स. अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि ईडिपस कॉम्प्लेक्स की स्टोरी है क्या. ठीक है, थेबिस राज्य है ग्रीक सिविलाइजेशन में, ग्रीक सभ्यता के अंतर्गत एक राज्य है होता था, बल्कि आप कह सकते हैं जिसका नाम था थेबिस. थेबिस राज्य है और यहां पर एक राजा है जिनका नाम क्या है, लायस, एल ए आई यू एस, लायस, और इनकी पत्नी का नाम है जोकास्टा. क्या नाम है, जोकास्टा, लायस और जोकास्टा. और बहुत सारी सिमिलरिटीज है क्योंकि ग्रीक और इंडियन सिविलाइजेशन में, क्योंकि वो भी क्या है आप देखेंगे तो पैगन है, मूर्ति पूजा का या इन सब चीजों को नेचुरल रिसोर्सेस की वर्शिप करते हैं, और हम इंडियंस भी ऐसे ही हैं. तो लायस को एक बेटा होने वाला है, ठीक है, यानी इनकी पत्नी जो है जोकास्टा इनको, और जैसे ही वो बच्चा पैदा होने वाला है उसी समय एक अनाउंसमेंट, एक ओरेकल होती है, ओरेकल यानी कि एक भविष्यवाणी होती है. ओरेकल में क्या होता है, ओरेकल में ये बताया जाता है कि ये जो बच्चा पैदा होने वाला है वही अपने पिता लायस की मौत का कारण बनेगा. अब इतना सुनना था तो पूरे राज्य में एकदम से सन्नाटा था भाई, जिस तरीके से श्री कृष्ण के जन्म के समय बातें होती थी कि यही जो है वो कंस के जो है कारण बनेगा मृत्यु का, उसी तरीके का की बात यहां थी. अब लायस ने देखा बच्चा पैदा हुआ बेचारा, इनको लगा कि इसको मारना खुद से ठीक नहीं है, उन्होंने अपने सोल्जर्स को बुलाया और कहा एक काम करो, इसको लेके जाओ और इसे पहाड़ी से फेंक देना नीचे, ठीक है, इसकी मौत हो जाएगी और तुम लोग चले जाना वहां से. अब उन्होंने कहा भाई ठीक है, हुक्म की तामील होगी, लेकर के गए जंगल में और वहां पर उन्होंने भी देखा कि छोटा सा मासूम सा बच्चा है, अभी तुरंत जन्म लिया हुआ है और इसको मारना उचित नहीं है, खुद से मारना उचित नहीं है. उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं हम लोग, हम इसे एक जो है पेड़ से उल्टा लटका करके बांध देते हैं, सपोज ये टहनी है और यहां पर जो है बच्चे को उल्टा लटका करके बांध दिया गया, ठीक है, इस तरीके से. अब ये बच्चा जो है वहां पर क्या हो रहा है कि उल्टा लटका कर इसका एक पैर बांधा गया है टहनी से, और टहनी से बंधे होने के कारण इसके पैर में जो है एकदम स्वेलिंग आ गई है, बच्चा चीख रहा है, चिल्ला रहा है. अच्छा, इस सोल्जर्स को लगा था कि यहां पर लटक रहा है बच्चा, रो रहा है, कोई भेड़िया है जंगली जानवर आएगा और इसे खा जाएगा और हम लोगों को भी मतलब पाप नहीं लगेगा बच्चे को मारने का. तो उन्होंने क्या किया कि भाई ठीक है, वहां छोड़ करके चले आए. अब इसके बाद क्या होता है, कुछ वहां पे शेफर्ड्स यानी कि जो गडेरिए हैं वो अपनी जो है भेड़े वहां चरा रहे होते हैं और उनको दिखाई पड़ता है कि बच्चा है बेचारा और उसकी हालत ऐसी है, उसको तुरंत नीचे उतारते हैं और देखते हैं उसके पैर में स्वेलिंग आ गई है. ठीक है, स्वेलिंग आ गई है तो ईडिपस का मतलब ही क्या होता है, सोलन फूट. क्या नाम है, सोलन फूट. ठीक है, अब यहां पर ले जाया जाता बच्चे को जो है लेकर के जाते हैं और बगल थेबिस में ही एक राज्य है जिसका नाम कोरिंथ है. क्या नाम है, कोरिंथ, और यहां के जो राजा हैं उनका नाम है पॉलिबस. और इनकी पत्नी का नाम है मेरोप. इनको कोई बच्चा नहीं, इनको कोई संतान नहीं है और ईडिपस इसी राज्य में पल बढ़ रहा है. और एक दिन क्या होता है कि यहां से एक अनाउंसमेंट होता है कि जो भी बच्चा कल के राज्य के महल के गेट के पास मिलेगा सुबह सुबह, जो सबसे पहला बच्चा वही इस राज्य का अगला उत्तराधिकारी हो जाएगा. अब अगले दिन गेट्स को ओपन किया जाता है तो वहां पर ईडिपस सबसे पहले मिलता है
तो इडिपस को वहां का अगला उत्तराधिकारी मान लिया जाता है। इडिपस महल में बड़े होने लगते हैं और एक दिन क्या होता है कि इडिपस और इनके जो है दोस्त पी करके लड़ाई करते हैं, झगड़ा करते हैं, और झगड़े झगड़े में ही ये बात हो जाती है कि इडिपस को ये बताया जाता है कि तुम जो इतना मतलब इस तरीके से कर रहे हो बिहेवियर, तुम तो अपने माता पिता की सच्ची औलाद भी नहीं हो, तुमको तो अडॉप्ट किया गया, उन्होंने अडॉप्ट किया हुआ है। अब इतना सुनना था कि इडिपस को तो मतलब बिल्कुल वही लगा कि यार ये कैसे हो सकता है। वो पूछते हैं आकर के अपने घर में कि हाँ क्या ऐसा ही बात है, उन्होंने कहा कि हाँ ये सच बात है। और इडिपस गुस्से में अपना रथ लेकर के वहां से महल से कोरिंथ से निकल जाता है, राज्य से। ठीक है, अब कोरिंथ एक तरफ, समझ रहे हैं, थेबिस राज्य एक तरफ है, इधर से ये अपना रथ लेकर के निकले हुए हैं, थेबिस राज्य से इनके पिता लायस अपना रथ लेकर के आ रहे हैं रास्ते में। ठीक है, इधर से ये रथ लेकर के जा रहे हैं, रास्ते पे आमना सामना हुआ। अब कौन पीछे हटेगा इस बात को लेकर के, ग्रीक ट्रेजेडी में एक टर्म है कॉन्सेप्ट ह्यूब्रिस का, यानी एक्सेसिव प्राइड, घमंड, कौन हटेगा। ठीक है, ये हटेंगे इडिपस, इनके पिता लायस, दोनों अननोन है कि यहां कौन हम बाप बेटे हैं, कोई मतलब नहीं है। अब इतना था, तलवारें खिंच जाती हैं और इडिपस तुरंत तलवार निकाल करके अपने पिता को मार देते हैं और वहीं पे उनके पिता की मौत हो जाती है। यानी जो भविष्यवाणी थी कि ये बेटा जो है वो अपने पिता को मारेगा, वो यहां पर आकर के सच हो जाती है। और यही नहीं, कहानी भी आगे है बाकी। यहां से जाते हैं, यहां से जाकर के पहुंचते हैं अपने राज्य कहां पर, थेबिस। इनको क्या पता किसको मारा हुआ है, हमने क्या है यहां पे, थेबिस का सिंहासन खाली है, कोई राजा है नहीं वहां पर। वहां पर पहुंच करके वहां का ये था क्वालिफिकेशन कि आपको स्फिंक्स, स्फिंक्स आप लोग जानते होंगे, सेवन वंडर्स में से एक ये भी है। स्फिंक्स एक देवता था ग्रीक का, ठीक है, उसके सामने ले जाया जाता है और स्फिंक्स एक रिडल बोलेगा, पहेली एक, और उस पहेली का जो सही जवाब दे देगा वही वहां का राजा बनेगा। इडिपस को ले जाया जाता है, स्फिंक्स इनसे सवाल पूछता है कि वो कौन सा प्राणी है जो बचपन में चार पैर पे, बड़े होने पर दो पैर पे और बुढ़ापे में तीन पैर पे चलता है। इडिपस का जवाब आया कि वो तो इंसान है, बचपन में चार हाथ और पैर दोनों से चला, बचपन में जवानी में सॉरी दो पैरों पे और बुढ़ापे में एक लाठी लगा लेता है तो तीन पे चलता है। स्फिंक्स ने अलाउ कर दिया कि राजा बनो। अब राजा तो बनेंगे ही, लेकिन रानी जो है जोकास्टा, जो कि इनकी माँ है, इनको पता नहीं है, उससे भी इनकी शादी तो हो ही जाएगी, रानी मिलेगी, शादी हो गई जोकास्टा अपनी माँ से, और अपनी माँ से इनको दो बच्चे होते हैं, समझ रहे हैं ना। एक सिन कमिट कर दिया गया वेस्टलैंड में, पढ़ेंगे आप, पाप हो गया, एक बच्चा अपनी माँ से, ठीक है, फिजिकल रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर रहा है और उसको बच्चे भी हो रहे हैं। राज्य में अकाल पड़ जाता है, उसके बाद कारण क्या है इसके पीछे, तो कारण कौन बताएगा, हमारे टायरेसियस साहब, विजन वाले टायरेसियस के पास लोग जाते हैं और पूछते हैं कारण क्या है। टायरेसियस बताता है कि पाप हुआ है, सिन, एक बेटे ने, इडिपस ने क्या किया है, अपनी माँ के साथ संबंध बनाए हैं और अब उसको अपने पापों का प्रायश्चित करना पड़ेगा। जोकास्टा दौड़ करके जाती है, ठीक है, वो एक फांसी लगा लेती है, कपड़े से अपने आप को बांध लेती है और मर जाती है। इडिपस दौड़ा जाता अपनी माँ के पीछे और देखता है कि जब उसकी मौत हो गई है तो दो पिन निकालता और अपनी आंखों में चुभो लेता है अपनी माँ के कपड़े से और वहां से वो निकल जाता है पापों का प्रायश्चित करने के लिए। कहां पर, इडिपस के बाद अगला प्ले है इडिपस एट कोलोनस, इडिपस एट कोलोनस, वहां पर ये रहता है और इसकी मौत हो जाती है। इडिपस के साथ इसकी बहन एंटीगनी भी गई हुई है, एंटीगनी इसकी बेटी कह सकते हैं, और एंटीगनी वापस आती है, देखती कि उसके दो भाई हैं, दोनों भाई एक दूसरे को मार करके, ठीक है, मरे हुए हैं। और एक नया होम फायर नॉवल है, कभी मौका मिलेगा तो पढ़िएगा, होम फायर, कामिला शम्सी का, जिसमें मॉडर्न एंटीगनी को रिप्रेजेंट किया गया है। ये कामिला शम्सी का नॉवल है होम फायर, पाकिस्तानी ब्रिटिश नॉवलिस्ट हैं, जहां पर मॉडर्न एंटीगनी को रिप्रेजेंट किया गया है, ठीक है। तो यहां पर इडिपस कॉम्प्लेक्स का मतलब यही था कि इडिपस क्या करा, अनजाने में अपनी माँ
जोकास्टा से संबंध रख रहा है और उसको वहां पर बच्चे भी हो रहे हैं। तो फ्रायड के इडिपस कॉम्प्लेक्स का यही मतलब है कि एक बच्चा अनकॉन्सियसली अपनी माँ के, ठीक है, मतलब प्यार में अपने पिता को अपना राइवल मान लेता है और कहीं ना कहीं उसकी मौत का भी कारण वो बन सकता है। दैट इज इडिपस कॉम्प्लेक्स। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं अपने अगले कॉन्सेप्ट पर जिसका नाम है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स। देखिए, और इसको कॉइन किया था कार्ल गुस्ताव यूंग ने। कार्ल गुस्ताव यूंग ने, द इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स इज अ टर्म यूज्ड टू डिस्क्राइब द फीमेल वर्जन ऑफ द इडिपस कॉम्प्लेक्स, राइट? फीमेल वर्जन ऑफ द इडिपस कॉम्प्लेक्स। इट इन्वॉल्व्स अ गर्ल, ठीक है, एजेड बिटवीन 3 and 6, बिकमिंग अनकॉन्सियसली सेक्सुअली अटैच्ड टू हर फादर एंड इंक्रीजिंगली हॉस्टाइल टूवर्ड्स हर मदर। समझ रहे हैं आप सब? फॉर गर्ल्स, क्योंकि लड़कियों के लिए द इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स बिगिंस विद द बिलीफ दैट सी इज ऑलरेडी बीन कैस्ट्रेटेड। समझ रहे हैं? सी हैज ऑलरेडी बीन कैस्ट्रेटेड। सी ब्लेम्स हर मदर, वो अपनी माँ को ब्लेम करती है फॉर दिस एंड एक्सपीरियंसेस पेनिस एनवी। समझ रहे हैं? पेनिस एनवी एक कॉन्सेप्ट है साइकोलॉजी में, जहां पर आपको मर्दों से लेकर के थोड़ी सी परेशानी होती है। फॉर गर्ल्स टू डेवलप देयर सुपर ईगो एंड फीमेल सेक्स रोल, दे नीड टू आइडेंटिफाई विद द मदर, बट द गर्ल्स मोटिवेशन फॉर गिविंग अप हर फादर एज अ लव ऑब्जेक्ट इन ऑर्डर टू राइट मूव बैक टू हर मदर इज मच लेस ऑब्वियस देन द बॉयज फॉर आइडेंटिफाइंग विद हिज फादर। तो ये चीजें होती हैं। एज अ कॉन्सिक्वेंस, इसका परिणाम ये निकलता है कि गर्ल्स आइडेंटिफिकेशन विद दियर मदर्स इज लेस कंप्लीट देन बॉयज। ठीक है, क्या होता है कि गर्ल्स का, लड़कियों का जो आइडेंटिफिकेशन होता है अपनी माँ के प्रति, वो कम कंप्लीट होता है किसकी तुलना में? बॉयज के, विद दियर फादर्स इन टर्न। और इस तरीके से दिस मेक्स द फीमेल सुपर ईगो वीकर, यानी यहाँ पे सुपर ईगो जो नहीं कि धर्मात्मा वाली, मतलब जो सेज टाइप वाली जो फीलिंग होती है वो कमजोर पड़ जाती है, एंड दियर आइडेंटिटी एज सेपरेट इंडिपेंडेंट पर्सन इज लेस वेल डेवलप्ड। और उनकी जो पहचान है किसके रूप में, एक अलग आजाद व्यक्ति के तौर पर, वो उतनी अच्छी तरीके से विकसित नहीं हो पाती है। इसकी स्टोरी को हम लोग जानते हैं क्या है? जी हाँ, इसकी भी स्टोरी को हम ग्रीक पे ही मानते हैं। कार्ल गुस्ताव यूंग ने इसको कॉइन किया था। किसने? कार्ल गुस्ताव यूंग ने इस चीज को कॉइन किया था। उन्होंने क्या बताया कि एगमेमनॉन, ट्रॉय की अगर आप पिक्चर देखेंगे, ट्रॉय मूवी, तो वहां पर क्या होता है, एगमेमनॉन है। ये कौन है? हेलेन के जेठ जी हैं। हेलेन के पति हैं कौन? मेनेलॉस, और मेनेलॉस के बड़े भाई हैं एगमेमनॉन। एगमेमनॉन जब ट्रॉय में युद्ध के लिए जाने वाले हैं तो वहां पर क्या देखते हैं कि हवाएं उनके सपोर्ट में नहीं है, और जब वो ऐसा पाते हैं तो उनको लगता है क्या किया जाए, और इसके लिए वो क्या करते हैं, अपनी बेटी इफिजीनिया, जिसका नाम था, क्या नाम था, इफिजीनिया, उसको सैक्रिफाइस कर देते हैं, उसको जो है बलिदान कर देते हैं। कहां पर? युद्ध की जो देवी हैं बेलोना जिनको कहते हैं, या युद्ध के जो गॉड हैं अपोलो, उनको। और हवाएं इस बात पे उनका रुख, मतलब खुश हो जाती हैं देवी, और हवाएं उनके सपोर्ट में आ जाती हैं। वो जाते हैं, युद्ध करते हैं। ट्रॉय के बारे में आप लोग जानते भी होंगे कि ट्रॉय का युद्ध किस तरीके से लड़ा गया। ट्रॉय जल जाता है, ये लोग जीत जाते हैं, वापस आते हैं। तब जो है उसके पहले ही, क्योंकि इन्होंने अपनी बेटी इफिजीनिया को सेक्रीफाइस किया था, तो इनकी पत्नी एगमेमनॉन की, जिसका नाम था क्लाइटेमनेस्ट्रा, क्लाइटेमनेस्ट्रा, ठीक है, क्लाइटेमनेस्ट्रा ने इनको मारने की प्लानिंग कर ली है। और एगमेमनॉन जैसे ही आते हैं, ठीक है, महल के अंदर, क्लाइटेमनेस्ट्रा अपने लवर के साथ, प्रेमी के साथ मिलकर इनके ऊपर अटैक करती है और इनके गर्दन काट करके इनको मार देती है। और इफिजीनिया की एक छोटी बहन भी, जिसका नाम इलेक्ट्रा है, ठीक है, इफिजीनिया, इलेक्ट्रा, और इनका एक भाई भी है, उसका नाम क्या है, भाई का नाम भी मुझे याद आएगा, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो वो जो है क्या हो रहा है, भाई का नाम है ओरेस्टस, ठीक है, ये तीन सिबलिंग्स हैं, इफिजीनिया, इलेक्ट्रा और ओरेस्टस। अब इलेक्ट्रा जो है, क्योंकि उसकी माँ क्लाइटेमनेस्ट्रा ने उसके पिता को मारा था, तो इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स से सफर होते हुए उस क्या करती है, वो अपनी माँ
ये दोनों भाई और बहन मिलकर के अपनी मां क्लाइटेमनेस्ट्रा को भी मार देते हैं, ठीक है। और यहीं से इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स टर्म माना जाता है। ओरेस्टस, क्योंकि उसने सिन कमिट किया था मैट्रिसाइड का, मां का, मां को मारने का, तो वही आप देखेंगे कि ये है प्ले। उसके बाद एग्मेमनॉन पहला प्ले है, फिर यूरिस्टस है, उसके बाद प्ले है यूमेनाइड्स, और इसी पर आधारित है द फैमिली रियूनियन बाय टीएस एलियट, द फैमिली रियूनियन, ठीक है। तो यहां से शुरुआत होती है इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स की, कि किस तरीके से इलेक्ट्रा ने अपनी मां क्लाइटेमनेस्ट्रा को मार दिया, क्योंकि क्लाइटेमनेस्ट्रा ने एगमेमनॉन को मारा था। तो ये सारी चीजें हैं इसको लेकर के, आपके इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स को लेकर के। आज की वीडियो में हम इतनी ही बात करेंगे, इसके बाद की वीडियो में हम आपसे आगे बात करेंगे साइकोलॉजी को लेकर के, उसके बाद फिर मैं आपको टाइमलाइन और दूसरी चीजें जो है पढ़ाना शुरू करूंगा। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, हैव अ गुड डे। ये वीडियो कैसी लगी आप लोग अपने लाइक और कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच।